शेर और हिचकी। जंगल का राजा शेर एक दिन अचानक परेशान हो गया। उसे हिचकी आने लगी थी और वह रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। शेर गरजने की कोशिश करता, लेकिन उसकी गरज बीच में ही हिक की आवाज से रुक जाती। सभी जानवर शेर की इस हालत को देखकर चुपचाप हंस रहे थे, लेकिन किसी की हिम्मत नहीं हुई कि उसकी कोई मदद करने के लिए आगे बढ़े। तभी बंदर आया और बोला, महाराज एक बार उल्टा लटक जाइए, हिचकी बंद हो जाएगी। शेर ने उसकी बात मानी और पेड़ की एक डाल पर उल्टा लटक गया, लेकिन हिचकी तो रुकने की बजाय और जोर से आने लगी। शेर गुस्से में बंदर पर दहाड़ने ही वाला था कि फिर से हिक की आवाज आ गई। उसके बाद तोता आया। उसने कहा, महाराज नींबू का रस पी लीजिए, इससे हिचकी जरूर रुक जाएगी। तोता जंगल के सबसे खट्टे नींबू लेकर आया। शेर ने रस पिया और उसका चेहरा एकदम अजीब सा बन गया। लेकिन हिचकी तब भी नहीं रुकी। अब बारी थी खरगोश की। उसने कहा, महाराज आपको डरना होगा, डरने से हिचकी तुरंत रुक जाती है। लेकिन कौन ऐसा साहसी जानवर था जो जंगल के राजा को डराने की कोशिश करता? सब जानवर आपस में बहस करने लगे कि क्या करना चाहिए। तभी हाथी आया। उसने जोर से हंसते हुए कहा, महाराज आपकी हिचकी इसलिए नहीं रुक रही है क्योंकि आप पानी नहीं पी रहे हैं, खूब सारा पानी पी लीजिए। शेर ने चिढ़कर कहा, बस इतनी सी बात? लेकिन उसने हाथी की बात मानकर तुरंत पानी पिया और चमत्कार, हिचकी तुरंत बंद हो गई। सभी जानवरों ने राहत की सांस ली और शेर ने भी मुस्कुराते हुए कहा, हाथी तुम सबसे समझदार हो, बाकी सब तो मुझे केवल परेशान करने आए थे। तो प्यारे बच्चों, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि कभी कभी समस्या का हल बहुत सरल होता है, बस सही सलाह की ज़रूरत होती है।